दुकानदार लोग आज रात के बारे में कुछ सोचा है? रजाई लेके सो जाएंगे हम। कौन से जगराते करेंगे रात भर जाग के? अरे भैया जी लकड़ी वाले कबाब जल्दी लाओ। भैया जी कितने साल लगाओगे? इससे अच्छा तो ढाबे से मंगवा लेते। A few minutes later. Tomorrow. Day 2. Day 4. भैया बड़ा टाइम लगाएंगे, चलो खुद ही खाना पका लेते हैं।